न्यूज वन परीक्षा केलेंकारी बढ़ुची गिरफ्तारी बंधाला शंकर पृष्ठीर डाहण हाथ विश्वरंजन आशायी परीक्षार्थी सहित जोगाजोग कर प्रश्नपत्र जगाइबा लफ देखाई विश्वरंजन जोगाड़ करुला ओरिजिनल सर्टिफिकेट और ब्लांक चेक पर एसबू सिंडिकेट मुख्य को पठाउला 14 घंटार माराथन चेरा पर विश्वरंजन को गिरफ्त कर क्राइमब्रांच कोर्ट चालाण किंतु मुख्य अभियुक्त पाखरे पहुंचवा चैलेंज होइछे। एहारि भितर परीक्षा केलेंकारी घटना ओपीआरपी गुरुत्वपूर्ण बैठक बसिछे। जेल रे पिलांकु फेटिबाकु परिवार लोकंकर भिड़ परीक्षार्थी बदल में सिंडिकेट मुख्य को धरने दाबी जोर धरीछे हेले एबे भी मास्टरमाइंड पाखरे पहुंची पारिनी तदंतकारी संस्था। न्यूज 2 मंत्री बड़ घोषणा 200 कोटी व्यय निर्माण हेब विपर्य मुकाबला विपर्य भवन निर्माण करेंगे सरकार आसंता 2 वर्ष मध्य 200 कोटी व्यय निर्माण करा एने राजस्व विपर्य परिचालना मंत्री सुरेश पूजारी सूचना देते लोकसभा भवन निकट में विपर्य भवन तैयारी हेब गोटे छात तले एकाठी काम करेंगे एसआरसी अग्निशम और पाणीपाग विभाग केन्द्र सहयोग में विपर्य मुकाबलार अत्याधुनिक कौशल अणाଯିब। न्यूज 3 कर्णाटक बरगढ़ जिला को आसिथिबा कफ सिरप सीज राज्यवासी पैनिक हुंतु नहीं। कर्णाटक ओडिशा सहित 4 राज्य को आसी कफ सिरप बरगढ़ जिला को 130 टी कफ सिरप आसाला ड्रग्स कंट्रोल विभाग तरफ सीज करने सहित लैब को पठा जाइछे। कौन रिटेलर पाखक यह जाइना राज्यवासी पैनिक हुंतु नहीं। मध्यप्रदेश घटना पर केन्द्र सरकार सतर्कतामूलक आडभाइजरी जारी करिसेंते 2 वर्ष कम पिला कफ सिरप संपूर्ण प्यान कराई डाक्तर परामर्श नहीं दे पारिबे। बरगढ़ को आसिथिबा 130 कफ सिरप जबत पर राज्यर समस्त ड्रगिस्ट केमिस्ट एसोसिएशन और रिटेलर को चेतावनी देवा सहित सर्कुलर जारी कराइछे। लोकल मैन्युफैक्चर कंपनी सहित बैठक कराइछे समस्त को सतर्क रहिबाकु कुहाजाइछे। न्यूज 4 दिल्ली में नड्डा को भेटिले मुख्यमंत्री मोहन माझी नुआपड़ा उपनिर्वाचन को नहीं आलोचना चर्चा। नुआपड़ा उपनिर्वाचन को नहीं नुआ रणनीति करुछि शासक बीजेपी विजय संभावना थिबा प्रार्थी को मैदान को ओह्लैबाकु चाहुछि दल एथिपई दिल्ली कसरत आरंभ होइथिबा बेले बड़ फेटी देबाकु 6 तारिख रे नुआपड़ा जिबे मुख्यमंत्री मोहन माझी। नुआपड़ा उपनिर्वाचन को नहीं राज्य राजनीति उष्म थिबा बेले दिल्ली गस्तरे जाई मुख्यमंत्री मोहन माझी बीजेपी राष्ट्रीय सभापति जेपी नड्डा को भेटिछन्ते। सौजन्यमूलक साक्षात सांगठनिक व्यवस्था और राजनैतिक स्थिति को नहीं रुद्धतर आलोचना होइछे। सांगठनिक आलोचना भितर नुआपड़ा उपनिर्वाचन को नहीं मानस मथन होइथिबा चर्चा होइछे। प्रार्थी किए हेब बसंत पंडा अभिनंदन पंडा ना चतुमणि पाणिग्राही काहाकु फरसिप दल काहाकु प्रार्थी कले दलर विजय संभावना अधिक एने केंद्रीय नेतृत्व सहित तुहाकु तो आलोचना करुछन्ते राज्य नेतृत्व। न्यूज 5 अक्टोबर 9 बेलू उत्तर बंगोपसागर पुणी घूर्णिफल सृष्टि संभावना सरुनी वर्षा पित्पात गभीर अवपात दाऊ साथिपा पर पुणी आसुछि आउ एक लघुचाप बंगोपसागर में पुणी लघुचाप सृष्टि हेबा आशंका। अक्टोबर 9 बेलू उत्तर बंगोपसागर पुणी एक घूर्णिफल किंबा लघुचाप क्षेत्र सृष्टि हेबार संभावना रही एने आकलन करिछि भारतीय पाणीपाग विभाग। एबे सुद्धा मौसुमी अग्रसर ठारू आरंभ करी 16टी लघुचाप ओडिशा को प्रभावित करिथिबा सूचना मिलिছে। सेपटे ओडिशा उपकूल अतिक्रम करिथिबा गभीर अवपात क्रमशः दुर्बल होई अवपात को बदलैছে। न्यूज 6 बीजेडी को बड़ छटका दलरू इस्तीफा देले अंतर्जामी गजपति जिला बीजेडी को लगी एक बड़ छटका 2024 साधारण निर्वाचन में मोहना बीजेडी विधायक प्रार्थी थी अंतर्जामी कमांक बीजेडी को करिसेंती बाय बाय से 2009 रे भाजपा पक्षरु मोहना विधायक प्रार्थी थिले किंतु 2014 रे से भाजपा छाड़ी बीजेडी रे शामिल होइथिले। तांको जोगदान पर मोहना रे बीजेडी सशक्त होइथिला। एहा पर दल तांको पत्नी पूर्णवासी नायक को बीजेडी प्रार्थी करथिबा बेले 2024 रे बीजेडी रो अंतर्जामी प्रार्थी होइथिले। सेपरि से 2017 रु 2019 स्वतंत्र उन्नयन परिषद जिला अध्यक्ष थिले। तेबस निजर व्यक्तिगत कारण दर्शाई इस्तीफा देथिबा निज इस्तीफा पत्र उल्लेख करिसेंते। तेबस निज प्रतिक्रिया रे जरूरी विशृंखला जोगु इस्तीफा पत्र देउथिबा आउ एक कारण बोली कहिसेंते। न्यूज 7 पाकिस्तान को सेना मुख्य चेतावनी कहले अस्तित्व लोप करदेबु भारत सेना मुख्य जनरल उपेन्द्र त्रिवेदी पाकिस्तान को कड़ा चेतावनी देइछन्ते। से कहते जदि पाकिस्तान प्रायोजित आतंकवाद को समर्थन जारी रखे तेबे भारतीय सेना पूर्व विभिन्न ऑपरेशन रे देखाइथिबा संक्षेम प्रदर्शन करिब नाही एवं पाकिस्तान को मानचित्ररू लोप करदेब। राजस्थान अनुपगढ़ एक सेना कैंप जवान मान संबोधित करने अवसर में सेना मुख्य पाकिस्तान को कड़ा बार्ता देते। जनरल त्रिवेदी कहते जदि पाकिस्तान भूगोल में निजर स्थान रखा चाहे तो बिहार सरकार और सेना द्वारा आतंकवाद को समर्थन बंद करने को पड़ो। पुणी थे आम ऑपरेशन सिंधुर 1.0 समय देखाई संक्षेम प्रदर्शन करूँ ना एथर आम एपरी किसी करूँ पाकिस्तान को भाविका बाध्य कर से भूगोल में रही चाहे कि ना। सेना मुख्य जवान को संबोधन कर
ପ୍ରସ୍ତୁତ ରୁହନ୍ତୁ ଏବଂ ଆବଶ୍ୟକ ସ୍ଥଳେ ଶତ୍ରୁକୁ ମୂଳପୋଛ କରିବା ପାଇଁ କୌଣସି ସୁଯୋଗ ହାତଛଡ଼ା କରାଯିବ ନାହିଁ। ନ୍ୟୁଜ୍ 8 ଦିଲ୍ଲୀରେ ଉପରାଷ୍ଟ୍ରପତିଙ୍କୁ ଭେଟିଲେ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ, କହିଲେ ମାର୍ଗଦର୍ଶନ ପାଇଁ କୃତଜ୍ଞ। ଦିନିକିଆ ତେଲି ଗସ୍ତରେ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ମୋହନ ଚରଣ ମାଝୀ କାଲି ନୂଆଦିଲ୍ଲୀରେ ଉପରାଷ୍ଟ୍ରପତି ସିପି ରାଧାକ୍ରିଷ୍ଣନଙ୍କୁ ସାକ୍ଷାତ କଲେ। ଏହାକୁ ନେଇ ସୋସିଆଲ ମିଡିଆ ଏକ୍ସ ହ୍ୟାଣ୍ଡେଲରେ ସୂଚନା ଦେଇଛନ୍ତି ମୋହନ ମାଝୀ। ସେ ଲେଖିଛନ୍ତି, ଆଜି ନୂଆଦିଲ୍ଲୀରେ ମାନନୀୟ ଉପରାଷ୍ଟ୍ରପତି ସିପି ରାଧାକ୍ରିଷ୍ଣନଙ୍କ ସହିତ ସୌଜନ୍ୟମୂଳକ ସାକ୍ଷାତ କରିବାର ସୁଯୋଗ ପ୍ରାପ୍ତ ହେଲା। ଏହି ଅବସରରେ ରାଜ୍ୟରେ ଆମ ସରକାରଙ୍କ ବିକାଶମୂଳକ କାର୍ଯ୍ୟ, ଜନକଲ୍ୟାଣ ଯୋଜନା ଓ ଭବିଷ୍ୟତ କାର୍ଯ୍ୟପନ୍ଥା ଉପରେ ଆଲୋଚନା କଲେ। ଉପରାଷ୍ଟ୍ରପତିଙ୍କୁ ଓଡ଼ିଶା ଭିଜନ 2036-2047 ପ୍ରଦାନ କରି ରାଜ୍ୟର ଦୀର୍ଘମିଆଦୀ ଲକ୍ଷ୍ୟ ସମ୍ପର୍କରେ ଅବଗତ କରାଇଲେ। ତାଙ୍କର ପ୍ରେରଣା ଓ ମାର୍ଗଦର୍ଶନ ପାଇଁ କୃତଜ୍ଞ। ନ୍ୟୁଜ୍ 9 ଅଷ୍ଟ୍ରେଲିଆ ଗସ୍ତ ପାଇଁ ଘୋଷଣା ହେଲା ଭାରତୀୟ ଟିମ୍। ଶୁଭମନ ଗିଲ୍ ନେବେ ଦିନିକିଆ ଟିମ୍ର ନେତୃତ୍ୱ। ରୋହିତ ଶର୍ମାଙ୍କ ଅଧିନାୟକତ୍ୱ ଯୋଗ ଶେଷ। ଶୁଭମନ ଗିଲ୍ ନେବେ ଦିନିକିଆ ଟିମ୍ର ନେତୃତ୍ୱ। ଅଷ୍ଟ୍ରେଲିଆ ଗସ୍ତ ପାଇଁ ଘୋଷଣା ହୋଇଛି ଭାରତୀୟ କ୍ରିକେଟ ଦଳ। ଏହି ସିରିଜରେ ଶୁଭମନ ଗିଲ୍ଙ୍କୁ ଅଧିନାୟକ ଭାର ଦିଆଯାଇଛି। ଦିନିକିଆ ସ୍କ୍ୱାଡରେ ରୋହିତ ଶର୍ମା ଓ ବିରାଟ କୋହଲି ସ୍ଥାନ ପାଇଛନ୍ତି। ଚଳିତ ଆଇପିଏଲ୍ ପରଠୁ ରୋହିତ ଓ କୋହଲି ଅନ୍ତର୍ଜାତୀୟ ମ୍ୟାଚ୍ ଖେଳି ନାହାନ୍ତି। ସେହିପରି ସୂର୍ଯ୍ୟକୁମାର ଯାଦବଙ୍କୁ ଟି20 ଟିମ୍ର ଅଧିନାୟକ ଭାର ଦିଆଯାଇଛି। ଭାରତ ଅଷ୍ଟ୍ରେଲିଆ ଗସ୍ତରେ 3ଟି ଦିନିକିଆ ଏବଂ 5ଟି ଟି20 ମ୍ୟାଚ୍ ଖେଳିବ। ନ୍ୟୁଜ୍ 10 ପୋଲିସ ଆସି ପରୀକ୍ଷା ମହାଦୁର୍ନୀତିର ତଦନ୍ତ କରିବେ କ୍ରାଇମବ୍ରାଞ୍ଚ ଡିଏସ୍ପି ରତ୍ନପ୍ରଭା ଶତପଥୀ। ପୋଲିସ ଆସି ପରୀକ୍ଷା ମହାଦୁର୍ନୀତିର ତଦନ୍ତ କରିବେ କ୍ରାଇମବ୍ରାଞ୍ଚ ଡିଏସ୍ପି ରତ୍ନପ୍ରଭା। ଏନେଇ କ୍ରାଇମବ୍ରାଞ୍ଚ ତରଫରୁ ସୂଚନା ଦିଆଯାଇଛି। ବ୍ରହ୍ମପୁର କୋଳନ୍ଥରା ଥାନାରେ ହୋଇଥିବା ସମସ୍ତ ମାମଲା ତାଙ୍କ ଦ୍ୱାରା ପରିଚାଳିତ ହେବ। ଏ ସଂକ୍ରାନ୍ତର ସବୁ ମାମଲାରେ ସେ ତଦନ୍ତ କରିବେ। ତେବେ ଏହି ତଦନ୍ତକୁ ସୁପରଭିଜନ କରିବେ ଏସ୍ପି ଅନିଲ ବେଉରିଆ। ତେବେ ଏହି ଘଟଣାରେ ରାଜନୈତିକ ସମ୍ପୃକ୍ତି ରହିଛି ବୋଲି ସନ୍ଦେହ ସୃଷ୍ଟି ହେଲାଣି। ସେଥିପାଇଁ ତଦନ୍ତ ଦିଗହରା ନ ହେବା ପାଇଁ କ୍ରାଇମବ୍ରାଞ୍ଚ ଚେଷ୍ଟା କରୁଛି। ଅନ୍ୟପକ୍ଷରେ ଏହି ଘଟଣାରେ ପୋଲିସ 114 ଜଣ ପରୀକ୍ଷାର୍ଥୀ ଓ 3 ଜଣ ଦଲାଲଙ୍କୁ ଗିରଫ କରିଥିବା ବେଳେ ରାକେଟ ପଛର ମାଷ୍ଟରମାଇଣ୍ଡ ଏବେ ବି ଫେରାର ଅଛି। କ୍ରାଇମବ୍ରାଞ୍ଚ ଟିମ୍ ସିଲିକନ ଟ୍ୟାକ୍ଲାବ୍ରେ ମାଲିକଙ୍କ ସମେତ 5ରୁ ଅଧିକଙ୍କୁ ମାରାଥନ ଜେରା କରି ଅନେକ ତଥ୍ୟ ହାତେଇଛି। ସେହିପରି ଭୁବନେଶ୍ୱର ବ୍ରହ୍ମପୁର ସ୍ଥିତ ପଞ୍ଚସଫ୍ଟ ଏବଂ ଅନ୍ୟ 3ଟି ଅଫିସରେ ଚଢ଼ାଉ କରି ଅନେକ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ କାଗଜପତ୍ର ଜବତ କରିବା ସହିତ ଅଫିସକୁ ସିଲ୍ କରିছে। ନ୍ୟୁଜ୍ 11 ଚଳିତ ବର୍ଷ କୁମାର ପୂର୍ଣ୍ଣିମା କେବେ? 6 ତାରିଖ ନା 7 ତାରିଖ? କ'ଣ କହୁଛି ପଞ୍ଚାଙ୍ଗ? ଚଳିତ ବର୍ଷ କୁମାର ପୂର୍ଣ୍ଣିମା ଦେଇ ଦ୍ୱନ୍ଦ୍ୱ ଦେଖାଦେଇଛି। କାରଣ ଏହି ପୂର୍ଣ୍ଣିମା ଚଳିତ ଅକ୍ଟୋବର 6 ତାରିଖରେ ନା 7 ତାରିଖରେ ପଡ଼ୁଛି ତାହାକୁ ନେଇ ଦ୍ୱନ୍ଦ୍ୱ। ସାଧାରଣତଃ ଆଶ୍ୱିନ ମାସ ଶେଷ ଦିନକୁ ଆଶ୍ୱିନ ପୂର୍ଣ୍ଣିମା ବା କୁମାର ପୂର୍ଣ୍ଣିମା ବୋଲି କୁହାଯାଏ। ଏପରିକି ଶାରଦୀୟ ପୂଜା ଏହି ମାସରେ ହୋଇଥିବାରୁ ଏହାକୁ କେତେକ ସ୍ଥାନରେ ଶାରଦ ପୂର୍ଣ୍ଣିମା ବୋଲି କହିଥାନ୍ତି। ତେବେ ଚଳିତ ମାସ ଏହି ପୂର୍ଣ୍ଣିମା ତିଥିକୁ ନେଇ ଦ୍ୱନ୍ଦ୍ୱ ଦେଖାଦେଇଛି। ତାହେଲେ ଏହା 6 ତାରିଖ ସୋମବାରରେ ହେବ ନା 7 ତାରିଖ ମଙ୍ଗଳବାରରେ ହେବ? ଓଡ଼ିଆ କ୍ୟାଲେଣ୍ଡର ଅନୁସାରେ ଆସନ୍ତା 6 ତାରିଖରେ ହେଉଛି କୁମାର ଉତ୍ସବ, ହେଲେ 7 ତାରିଖରେ ହେଉଛି କୁମାର ପୂର୍ଣ୍ଣିମା। ତେବେ ପଞ୍ଚାଙ୍ଗ ଅନୁସାରେ ଏଥର ପୂର୍ଣ୍ଣିମା 2 ଦିନ ରହୁଛି, ଅର୍ଥାତ୍ ଚଳିତ ମାସ 6 ତାରିଖ ଦିନ 12:23 ପୂର୍ଣ୍ଣିମା ଆରମ୍ଭ ହେଉଛି। ଏହା ତା ପରଦିନ ଅର୍ଥାତ୍ 7 ତାରିଖ ସକାଳ 9:16 ଶେଷ ହେଉଛି। ଯେହେତୁ ପୂର୍ଣ୍ଣିମା ହେଉଛି ଚନ୍ଦ୍ର ପୂଜାକୁ ସମର୍ପିତ, ସେଥିପାଇଁ ଏହି ଅକ୍ଟୋବର 6 ତାରିଖ ସୋମବାରରେ ପାଳନ କରାଯିବ। 6 ଅକ୍ଟୋବର ସୋମବାର ଦିନ ଚନ୍ଦ୍ର ଉଦୟ ସମୟ ହେଉଛି ସନ୍ଧ୍ୟା 5:26, ସେଥିପାଇଁ ଚନ୍ଦ୍ର ଦର୍ଶନ ଶୁଭ ସମୟ ହେଉଛି ରାତି 8:30 ପରେ। ନ୍ୟୁଜ୍ 12 କଟକରେ ଦୁର୍ଗାପୂଜା ଭସାଣି ବେଳେ ଗୋଷ୍ଠୀ ସଂଘର୍ଷ ଘଟଣା। 6 ଜଣଙ୍କୁ ଗିରଫ କଲା କମିଶନରେଟ୍ ପୋଲିସ। କଟକରେ ଦୁର୍ଗାପୂଜା ଭସାଣି ବେଳେ ଗୋଷ୍ଠୀ ସଂଘର୍ଷ ଘଟଣାରେ 6 ଗିରଫ। ଘଟଣାସ୍ଥଳ ଏବଂ ଆଖପାଖ ଅଞ୍ଚଳରେ ସିସିଟିଭି ଫୁଟେଜ୍ ଯାଞ୍ଚ କରୁଛି କମିଶନରେଟ୍ ପୋଲିସ। ଡ୍ରୋନ୍ ଭିଜୁଆଲ ଫୁଟେଜରୁ ଗଣ୍ଡଗୋଳକାରୀଙ୍କୁ ଚିହ୍ନଟ କରାଯାଇଛି। ଏବେ ଶାନ୍ତି ବାତାବରଣ ଅଛି, ଆଗକୁ ମଧ୍ୟ ଶାନ୍ତି ବଜାୟ ରହିବ ବୋଲି ସୂଚନା ଦେଇଛନ୍ତି ପୋଲିସ କମିଶନର ଏସ୍ ଦେବଦତ୍ତ ସିଂ। ଗଣ୍ଡଗୋଳ ମାମଲାକୁ ନେଇ ଡିଜିପିଙ୍କ ଅଧ୍ୟକ୍ଷତାରେ ବୈଠକ ଅନୁଷ୍ଠିତ ପରେ ସୂଚନା ଦେଇଛନ୍ତି ପୋଲିସ କମିଶନର ଏସ୍ ଦେବଦତ୍ତ ସିଂ। ବୈଠକରେ କଟକ ଡିସିପି, ପୋଲିସ କମିଶନର, ଆଇନ ଶୃଙ୍ଖଳା ଡିଜି ପ୍ରମୁଖ ଉପସ୍ଥିତ ରହିଥିଲେ। ନ୍ୟୁଜ୍ 13 ପ୍ରିଲିମ୍ ପରୀକ୍ଷା ପରେ ଉତ୍ତର ପ୍ରକାଶ କରିବ ୟୁପିଏସ୍ସି। ସତ୍ୟପାଠ ଜରିଆରେ ସୁପ୍ରିମକୋର୍ଟକୁ କରାଗଲା ଅବଗତ। ସିଭିଲ ସର୍ଭିସ ପ୍ରିଲିମିନାରୀ ପରୀକ୍ଷା ପରେ ୟୁନିୟନ ପବ୍ଲିକ ସର୍ଭିସ କମିଶନ ୟୁପିଏସ୍ସି ଏହାର ଉତ୍ତର ପ୍ରକାଶ କରିବ। ସତ୍ୟପାଠ ଜରିଆରେ ସୁପ୍ରିମକୋର୍ଟକୁ ୟୁପିଏସ୍ସି ଏହା ଜଣାଇଛି। ପୂର୍ବରୁ ସିଭିଲ ସର୍ଭିସ ପରୀକ୍ଷାର ଚୂଡ଼ାନ୍ତ ପରୀକ୍ଷା ଶେଷ ହେବା ପରେ ଉତ୍ତର ପ୍ରକାଶ କରାଯାଉଥିଲା। ଏବେ ପ୍ରିଲିମ୍ ପରୀକ୍ଷା ପରେ ଉତ୍ତର ପ୍ରକାଶ କରିବ। ସିଭିଲ ସର୍ଭିସ ପରୀକ୍ଷା ପ୍ରକ୍ରିୟାରେ ସ୍ୱଚ୍ଛତା ବୃଦ୍ଧି ପାଇଁ ପଦକ୍ଷେପ ନେବାକୁ ସୁପ୍ରିମକୋର୍ଟରେ ଏକ ଆବେଦନ କରାଯାଇଥିଲା। ଜବାବ ରଖିବା ପାଇଁ ୟୁପିଏସ୍ସିକୁ ସୁପ୍ରିମକୋର୍ଟ କହିଥିଲେ। ଗତ ମେ ମାସରେ ୟୁପିଏସ୍ସି ଏଥିରେ ଆପତ୍ତି ଦର୍ଶାଇଥିଲା। ଏବେ ନିଷ୍ପତ୍ତିରେ ପରିବର୍ତ୍ତନ କରିଛି। ପ୍ରିଲିମ୍ ପରୀକ୍ଷା ପରେ ଉତ୍ତର ପ୍ରକାଶ କରିବେ ବୋଲି ସତ୍ୟପାଠ ଜରିଆରେ ସୁପ୍ରିମକୋର୍ଟକୁ ଅବଗତ କରିଛି। ନ୍ୟୁଜ୍ 14 ଜାଡେଜାଙ୍କ ଦମଦାର ପ୍ରଦର୍ଶନ। ଗୋଟିଏ ଇନିଂସ 40 ରନରେ ବିଜୟୀ ହେଲା ଭାରତ। ଭାରତ ଏବଂ ୱେଷ୍ଟଇଣ୍ଡିଜ ମଧ୍ୟରେ 2 ମ୍ୟାଚ୍ ବିଶିଷ୍ଟ ଟେଷ୍ଟ ସିରିଜର ପ୍ରଥମ ମ୍ୟାଚ୍ ଅହମ୍ମଦାବାଦର ନରେନ୍ଦ୍ର ମୋଦି ଷ୍ଟାଡିୟମରେ ଖେଳାଯାଇଥିଲା। ଭାରତୀୟ ଦଳ ଏହି ମ୍ୟାଚକୁ ଏକ ବିଶାଳ ଇନିଂସ ଏବଂ 140 ରନରେ ଜିତିଛି। ତୃତୀୟ ଦିନ ଲଞ୍ଚ ବ୍ରେକ୍ ପରେ
वेस्टइंडिजर तृतीय इनिंग्स 146 रन परास्त होता। यही मैच रे भारत पर रविंद्र जडेजा ऑलराउंड प्रदर्शन करते शतक हासिल करने सहित से द्वितीय इनिंग्स रे 4टी विकेट नहीं। ए मैच रे भारत दल 5 विकेट रे 448 रन प्रथम इनिंग्स घोषणा करता। भारत प्रथम इनिंग्स आधार में 286 रन अग्रणी पाइला जितेबाला वेस्टइंडिज 162 रन ऑल आउट हो जाता। दुई दल मध्य द्वितीय और अंतिम टेस्ट मैच अक्टोबर 10 तारिख दिल्ली अरुण जेटली स्टाडियम रे खेल। न्यूज 15 बिहार पर मोदी बड़ घोषणा फोकस रे छात्र और युवा वर्ग। बिहार युवक और छात्र मानक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बड़ उपहार। कर्म नियुक्ति पाई युवक एणिक मासक 1000 टंका पाइबे। नुआ छात्र क्रेडिट कार्ड योजना उद्घाटन करिसेंती प्रधानमंत्री मोदी। नुआदिल्लीर विज्ञान भवन में प्रधानमंत्री यह दुई योजनार शुभारंभ करिसेंती। बिहार स्नातक पास करी बेकार थिबा 5 लाख युवक एहाद्वारा उपकृत हेबे। सेमानकु मागणा कौशल तालीम दियाजिबो। सेपरि काली नुआ छात्र क्रेडिट कार्ड योजना उद्घाटन करिसेंती प्रधानमंत्री मोदी। एहाद्वारा बिहार स्नातक छात्र माने 4 लाख टंका पर्यंत संपूर्ण सुधमुक्त ऋण पाइबे। इस शिक्षा ऋण बिहार उच्च शिक्षा उपर एक गुरुत्वपूर्ण प्रभाव पकाइब। एही योजना 3,92,000 अधिक छात्र छात्री पूर्व उपकृत हो सारी। मोट 7,880 कोटी अधिक टंका ऋण दि जाइए। आसंता मासरे बिहार विधानसभा निर्वाचन अच्छे। यहां आखि आगे रखी युवक छात्र मान आकर्षित करने नुआ योजना आरंभ कर चर्चा होउछे। न्यूज 16 रेपो हार 5.50% अपरिवर्तित। ऋण किस्ती कमी पनी। भारतीय रिजर्व बैंक गवर्नर संजय मालहोत्रा नेतृत्वाधीन मुद्रानीति कमिटी सुध हार अपरिवर्तित रखा निष्पत्ति नहीं। फल रेपो हार 5.50% अपरिवर्तित रही। मुद्रास्फीति हार सर्वनिम्न स्तर को ह्रास पाई सुध कम होगी आशा करा। मात्र अमेरिका राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप लगाई 50% शुल्कर प्रभाव विचार को नहीं सुध अपरिवर्तित रखा निष्पत्ति निपारे कहुचे। सुध कमी नथिपारु लोकमानक ऋण किस्ती कौन परिवर्तन हेब नाही। न्यूज 17 भूस्खलन मुकाबला प्रस्तुत हेब मास्टर प्लान। सरकार बड़ पदक्षेप। गजपति भूस्खलन पर सरकार बड़ पदक्षेप। भूस्खलन मुकाबला सरकार करेंगे मास्टर प्लान। गजपति भली राज्यर पहाड़ पर्वत अंचल में भूस्खलन प्रवण अंचल गुड़ी चिन्हट कर सूचना देते विपर्य परिचालन मंत्री सुरेश पूजारी। भूस्खलन रोकने पदक्षेप ने सरकार जहाद्वारा पत्थर खसी लोकंर मृत्यु हेब नाही। ओडिशा भूस्खलन एक नुआ समस्या हो उभा होइछे। एहा सहित वर्षा जो रास्ता पड़ जाए जोगाजोग विच्छिन्न होता रास्ता गुड़ी चिन्हट करने को निर्देश दि जाइए। मालकानगिरी अंचल में अधिक तलिया रास्ता थिबारु जिलापाल निर्देश दि जाइए। से तलिया रास्ता गुड़ी उच्च कर क्षतिपूरण देवाई प्रक्रिया आरंभ होइछे। क्षयक्षतिर आकलन कर तुरंत रिपोर्ट देवाई जिलापाल मान कहुई। आज भितर क्षतिपूरण जोगाई देवे सरकार। न्यूज 18 दुर्घटना पड़ते जस्टिस चित्तरंजन दास। दुर्घटना अल्पके पड़ते ओडिशा उच्च न्यायालय विचारपति चित्तरंजन दास। मिलता सूचना अनुसार जस्टिस दास परिवार सहित विभिन्न दर्शनीय पीठ और स्थान को परिभ्रमण में आसाते। कलाहांडी जिला भवानीपाटना स्थित माणिकेश्वरी दर्शन पर आसुवा बेले गत शुक्रवार केसिंगा किन्नरकेला निकट में 26 नंबर जातीय राजपथ में एक गातर गाड़ी खसी पड़ा। यापर गाड़ीर 2टी चक फाटिवा सहित गाड़ी भारसाम्य हरैला। हेले कौन मते गाड़ी को नियंत्रण कर सफल होता गाड़ी चालक। पर अन्य एक गाड़ी में भवानीपाटना पठाଯିवा सहित गाड़ी में नूतन टायर लगा। जातीय राजपथर अनेक स्थान में गाढ़ थिबा सत्वे यहां मरामती कराउ अनेक समय एभली घटना घटिथिबा कहुचे। न्यूज 19 एसआई परीक्षा जालियाती घटनार सरकार को घेरिले वरिष्ठ बीजेडी नेता। सोमवार अर्थात आसंता 6 तारिख दिन पिजु युव और छात्र जनता दल राजरास्ता को ओह्लैबे। आंदोलन करने चेतावनी देते बीजेडीर युव सभापति चिन्मय साहू। जदि सोमवार सुधा सीबीआई तदंत निर्देश न दिज्व तेज बीजेडी सहित समस्त परीक्षार्थी भी आंदोलन को ओह्लैबे। एसआई परीक्षा राज्य सरकार महाविभ्राट करते। बीजेपी निजर चांदा आदा करने आज भविष्य को अंधार को ठेली देछि से दाबी करते। सेपरि वरिष्ठ बीजेडी नेता प्रीतिरंजन घड़ई कहते एसआई परीक्षा जालियाती घटनार बीजेडी सरकार को घेरिछे। ओपीआरपी अध्यक्ष और गृह सचिव को कहीं तदंत कर संस्था जरा करूना। 3टी संस्था को किपर आउटसोर्स ना परीक्षा घटला करने बाट करथिले सरकार। कहार निर्देश और क्यों कमिटी आउटसोर्सिंग देथिला अनुमति गृह सचिव ओपीआरपी अध्यक्ष और सिलिकन मध्य चुक्ति हो घटला होइछे। जार केन्द्रबिंदु पालटिथिला ढेंकानाल कौन होइछि किए सेठारे रहिछि ता सरकार स्पष्ट करंतु। न्यूज 20 यूक्रेन उपर रूसर बड़ एयर स्ट्राइक। यात्रीवाही ट्रेन और रेल स्टेशन में बोमा माड़।
थमुनी यूक्रेन रूस युद्ध परस्पर मध्य आक्रमण प्रति आक्रमण जारी रखिंट दुई देश मध्य कहीं नरमिबा चेष्टा करूना जड़े अनजन आक्रमण जारी रखिंट पुणी यूक्रेन उपर बड़ आक्रमण करे रूस यूक्रेन सुमिर आकाशमार्ग जोरदार आक्रमण करे रूस यह आक्रमण में यूक्रेन पैसेंजर ट्रेन और रेल स्टेशन को टार्गेट करे जो अनेक लोक गुरुतर होता सूचना एक रिपोर्ट अनुसार यह आक्रमण में 30 रु अधिक लोक गुरुतर होती तेज 2 मास धरी यूक्रेन रेल भित्तिभूमि उपर टार्गेट कर आसुचे रूस रूस पर प्रतिदिन यूक्रेनीय परिवहन नेटवर्क उपर आक्रमण कर आसुचे। न्यूज 21 करेन्ट तार लागी पाला गायकों गला जीवन मृत्यु पर विद्युत विभाग को दायी कले परिवार लोके आम कौच ओडिशार प्रसिद्ध पाला गायक हिमांशु पराला कथा विद्युत तार संस्पर्श आसी मृत्यु होइछे ए संपर्क में ब्रह्मगिरी थाना लिखित अभियोग होते पुलिस अभियोग शुणी ना एभली अभियोग आसी पुरी जिला ब्रह्मगिरी थाना अंतर्गत पल्ली गाँव दुई भाई मध्य जमीपाड़ी विवाद को नहीं गाँव 5 परिवार को गत 9 मास हेब सामाजिक बासंद निया पानी दियो देवता एभली श्राद्ध शुद्धिक्रिया और पिला ट्यूशन बंद कर दिया जाइए कथा एतिक सीमित ना दा और आंकुड़ी साहाय्य 5टी परिवार को दिया विद्युत संযোଗ तार काटी दिया से किसी तार ओहली रही ओहली पड़ता तार विच्छिन्न से बारंबार विद्युत विभाग को जन विद्युत विभाग एप्रति तेलमात्र कर्णपात कर जो पालाकाक हिमांशु पराला जीवन चली जाइए 2 दिन तले सामाजिक बासंद होता शांतिलता पराला स्वामी तथा ओडिशार प्रसिद्ध पालाकाक हिमांशु पराला सकाळु परिसर जाइथिबा बेले ओहली पड़ता तार सहित पवन जो तारा लुहा खुंटी संस्पर्श आसाला हिमांशु को स्पर्श कर मृत्यु घटी। न्यूज 22 भुवनेश्वर विमान बंदर 3 कोटी टंकार मारिचना जपत जड़े गिरफ भुवनेश्वर विमान बंदर मारिचना जपत 3 कोटी टंकार मारिचना जपत कला कस्टम विभाग ए मामलें कस्टम विभाग भुवनेश्वर एयरपोर्ट जन को उठाई नहीं 3 केजी 200 ग्राम मारिचना सहित केरल युवक गिरफ बैंकक चालाण बेले भुवनेश्वर युवक जनक धरा पड़ते उक्त व्यक्ति को पचराउचरा जारी रही लगेज ब्याग चेकिंग बेले 3.2 किलो मारिचना मिले सूचनायोग्य गत अगस्ट 23 तारिख में भुवनेश्वर विमान बंदर कस्टम अधिकारी मैंने 4 कोटी टंकार निषिद्ध ड्रग्स मारिचना जपत करते बैंकक भुवनेश्वर आसिथिबा प्रेमी जुगलंग ठारू यह जपत होता विमान जन युवक और जन युवती निशाद्रव्य आणुथिबा संपर्क में गुइंदा सूचना मिलवा पर कस्टम अधिकारी मैंने चेकिंग करते। न्यूज 23 घर चई उपाख्यान सहित सुजाता पांड्यान को विवाद को टाणिले श्रीमयी पुणी थे परोक्षरे पूर्वतन मुख्यमंत्री तथा विरोधी दल नेता नवीन पट्टनायक और कार्तिक पांड्यान को टार्गेट कर श्रीमयी मिश्र अनाम बाबू कहाणीआल नवीन और पांड्यान को टार्गेट कर श्रीमयी पूर्वतन नवीन को धृतराष्ट्र कही टार्गेट करथिबा बेले एथर घर चई उपाख्यान सहित सुजाता विवाद को टाणी श्रीमयी विवाह पर ज्वाई शशुर संपत्ति और कार्य नियंत्रण को नहीं समाचार शशुर इज्जत और मान सम्मान को धूलिसात करथिला पली कही मजा उड़ाई श्रीमयी। न्यूज 24 डीजी को साक्षात कले कटक भसाणी कंटकल आहत डीसीपी ऋषिकेश शुक्रवार कटक में भसाणी बेले 2 गोष्ठी मध्य मारपिट जो कटक डीसीपी श्री खिलारी ऋषिकेश आहत होते चिकित्सा पर काली से डीजी जोगेश बहादुर खुरानिया को साक्षात करने पुलिस मुख्यालय तरफ सूचना दिखाई एथरे कहुई गतकाली कटकर प्रसिद्ध दुर्गापूजा भसाणी शोभायात्रा समय आहत होता कटक डीसीपी श्री खिलारी ऋषिकेश राज्य आरक्षी महानिर्देशक श्री जोगेश बहादुर खुरानिया साक्षात करने सहित आशु आरोग्य कामना करते शोभायात्रा को शांति श्रृंखलार सहित परिचालना कर भूमिका को प्रशंसा करते। न्यूज 25 उत्तर प्रदेश फरुखाबाद बड़ अघटन कोचिंग सेंटर भयंकर विस्फोरण उत्तर प्रदेश फरुखाबाद एक कोचिंग सेंटर बड़ धरण विस्फोरण घटना 10 जन छात्र गुरुतर हाथ होगा सहित 2 जनकर मृत्यु होता सूचना मिले विस्फोरण एत शक्तिशाली था जहाँ 1 किलोमीटर दूर पर्यंत अनेक घर को थराई देता दुर्घटना कोचिंग सेंटर संपूर्ण भाव में भुशुड़ी पड़े घटनास्थल किसी छात्र शरीर मांस खंड पड़ा देखि विस्फोरण तीव्रता अनुमान करे सूचना पाइबा पर फतेगड़ और कादरिकाट थाना पुलिस सहित 2टी अग्निशम बाहिनी गाड़ी घटनास्थल में पहुंचीला पुलिस कोचिंग सेंटर उपस्थित जड़े शिक्षकों को अटक रखिছে एवं घटनार कारण खोजुचे सिटी मजिस्ट्रेट संजय कुमार बंसल घटनास्थल में पहुंची एवं उच्च कर्तृपक्ष को अवगत करा जाइছে। न्यूज 26 खसी पारिबेनी ट्राफिक नियम उल्लंघनकारी जरिमाना नदेले आरसी बातिल ट्राफिक नियम भांगिले निस्तार नहीं जरिमाना नदे बढ़ती पारिबेनी अमानिया
आग आरसी बातिल हेब। बारंबार ट्राफिक नियम भांगिले गाड़ी को अधरास्तार उठाई नेबे ट्राफिक पुलिस। ट्राफिक नियम उल्लंघनकारी को साबाड़ करने कठोर होउछि केन्द्र। ट्राफिक नियम भांगी बेफिकर बुलुछंती उल्लंघनकारी। जरिमाना कटिले भी खातिर नथला किंतु एबे निस्तार मिलिबनी। जरिमाना नथले आगको आरसी हेब बातिल। किछि एभଳି कठोर आभिमुख्य आपणिबाकू जाउछंती केन्द्र सरकार। पूर्व मोटरयान आईन रे संशोधन आनी चिठा प्रस्ताव विज्ञप्ति जारी करा जायछि। एने मतामत मिलिबा परे विधिपथ विज्ञप्ति प्रकाश करिब केन्द्र सड़क परिवहन विभाग। चालाण कटिपार 45 दिन मध्य अपील करिपारिबे गाड़ी चालक। एथिपई गाड़ी मालिक मानक अपीलेट अथॉरिटी जिबाकू पड़िबो। अपीलेट अथॉरिटी अभियोग उपरे राय देले कोर्ट आवेदन करिबाकू 7 दिनर समय उल्लंघनकारी को दियाजिबो। हेले जरिमाना नथले किंबा अपीलेट अथॉरिटी को नखले गाड़ी आरसी बातिल हेबो। न्यूज 27 जुबिन गर्ग को सिंगापुर दिया जहर। गिरफ अभियुक्त बड़ पेन। आसामी गायक जुबिन गर्ग बैंड सदस्य शेखर ज्योति गोस्वामी एक आश्चर्यजनक खुलासा करिसेंती। गोस्वामी कहते जे गर्ग को सिंगापुर पेश दिया जहाँफल मृत्यु होता। यह सूचना पुलिस पाखरे थिबा सरकारी कागजपत्र में रही। पीटीआई द्वारा प्राप्त विस्तृत गिरफ्तारी कारण बा डिटेल्ड ग्राउंड्स ऑफ अरेस्ट किंबा रिमांड नोट अनुसार गोस्वामी अभियोग करिसेंती जे गर्ग को परिचालक सिद्धार्थ शर्मा एवं उत्तर पूर्व भारत महोत्सवर आयोजक श्यामकानु महंत सिंगापुर पेश देते। एही मामला रे महोत्सव आयोजक गर्ग परिचालक एवं 2 बैंड सदस्य गोस्वामी एवं अमृत प्रभा महंत को गिरफ्त कर 14 दिनिया पुलिस हेफाजत को पठाई दिया जायछे। न्यूज 28 माओवादी मुक्त होगा प्रति गाँ 2031 सुधा 24 घंटा मिल पानी पिजुली साहा देले प्रतिश्रुति। केन्द्र स्वराष्ट्र मंत्री अमित शाह शनिवार छत्तीसगढ़ बस्तर पहुंचते। एक गस्त अनेक दृष्टि ऐतिहासिक था। अमित शाह प्रथम माँ दांतेश्वरी मंदिर में प्रार्थना करते एवं बस्तर को नक्सलवाद मुक्त करने देवी आशीर्वाद लोड़ी। तापर से बस्तर दशहरार एक गुरुत्वपूर्ण रीति मोरिया दरबार में अंशग्रहण करते। जोठारे परंपरा अनुसार से बस्तर दशहरा कमिटर मुख्य और समस्त ग्राम मुख्यों सहित साक्षात करते। गाँव समस्या शुणिते और प्रशासन को तुरंत समाधान करने को निर्देश देते। से बस्तर दशहरार मुख्य माछी चलिया मानू आश्वासना देते 2031 सुधा बस्तर प्रत्येक गाँव में विद्युत रास्ता एवं पानी रहिबो। यह सर्वांगीन विकास करिबो। माओवादी मुक्त होगाकू ग्रामगुड़िकर विकास पर छत्तीसगढ़ सरकार 1 कोटी टंका जोगाई देइछन्ते एवं राशि ग्रामगुड़िकर विकास कार्य व्यवहृत होउछे। से कहते 2031 सुधा बस्तर डिविजन रे विद्युत बिना कौन गाँ रहिबो नाही। न्यूज 29 अधा रहीगला डाक्तर हेबार स्वप्न। भारतीय छात्र को अमेरिका रे गुली करी हत्या। अमेरिकार डलास रे जने 27 वर्ष भारतीय छात्र को गुली करी हत्या करा जैतिबा जଣା पड़िছে। हैदराबादर बासिंदा चंद्रशेखर पोल गतकाली राति एक पेट्रोल पंप रे पार्ट टाइम काम करुले जेतेबेले तांको जने अजଣା बंधुकधारी हत्या करथिले। चंद्रशेखर टेक्सास रे डेंटल सर्जरी रे मास्टर डिग्री करुले। हैदराबाद रो डेंटल सर्जरी रे स्नातक डिग्री शेष करिबा परे से 2023 मसीह उच्च शिक्षा पई अमेरिका चली जाइथिले। बीआरएस विधायक सुधीर रेड्डी एवं पूर्वतन मंत्री टी हरीश राव हैदराबाद रे छात्रों घर को जाई परिवार सहित साक्षात करते। सेमाने घटना को एक दुखद घटना बोली वर्णना करते एवं पलंक मृतदेह को अमेरिका फेरी आनिबा पई तुरंत पदक्षेप नेबाकू सरकार को अनुरोध करते। न्यूज 30 बिगड़ेला पूर्वतन मुख्यमंत्री फारूक अब्दुल्ला स्वास्थ्य अवस्था हॉस्पिटल रे भर्ती। जम्मू कश्मीर पूर्वतन मुख्यमंत्री और नेशनल कॉन्फ्रेंस एनसी सभापति डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला स्वास्थ्य अवस्था गुरुतर होगा पर श्रीनगर एक घरी हॉस्पिटल रे भर्ती करा जायछे। दलीय नेता अनुसार 87 वर्ष फारूक अब्दुल्ला इस सप्ताह आरंभ में पेट संक्रमण अभियोग करते एवं डाक्तर परामर्श हॉस्पिटल रे भर्ती करा जायथिला। रिपोर्ट अनुसार गत किछि दिन धरी से असुस्थ अनुभव करुथिले एवं लगातार दुर्बलता अनुभव करुथिले। डाक्तर टीम तांको नियमित भाव में नजर रखिछन्ति एवं तांको चिकित्सा चलिछे। हॉस्पिटल सूत्र अनुसार स्वास्थ्य अवस्था उन्नति आसिछे एवं तांको आज किंबा आसंताकाली डिस्चार्ज कराଯିबार संभावना अछि। नेशनल कॉन्फ्रेंस रे जने वरिष्ठ नेता गणमाध्यम को कहते डॉक्टर अब्दुल्ला स्वास्थ्य अवस्था पूर्व अपेक्षा भल अच्छे। डाक्तर तांको आहुरी किछि समय विश्राम नेबाकू परामर्श दैछन्ति। से शीघ्र घर को फेरिबे बोली आशा करा जाउछे।